देखें ग्रामीण न्यूज YouTube पर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। दिल्ली एनसीआर में सुबह करीब 2 घंटे से लगातार बारिश हो रही है। बारिश ने प्रशासन के सभी दावों की पोल खोल कर रख दी है। बारिश की वजह से कई जगह जाम लग गया है। बारिश और जल भराव ने जनजीवन तो अस्त व्यस्त कर ही रखा है, साथ ही लोगों का घर से निकलना भी मुश्किल हो गया है। भारतीय मौसम विभाग ने दिल्ली के लिए भविष्यवाणी की है कि शाम को भी रुक रुक कर बारिश हो सकती है। अगले 4 दिन तक बारिश होने का अनुमान है। वहीं गाजियाबाद के वसुंधरा के वार्तालोक में जमीन धंस गई, जिससे रास्ते पर जाम लगा हुआ है। वहीं वार्तालोक और प्रज्ञालोक सोसाइटी के 60 फ्लैट खाली करा लिए गए हैं, ताकि किसी भी अनहोनी से बचा जा सके। इसके साथ ही लोगों को आने जाने में काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ऐसा नहीं है कि बारिश के कारण सिर्फ सड़क यातायात प्रभावित हुआ हो, बल्कि मेट्रो की रफ्तार भी धीमी पड़ गई है। दफ्तर और स्कूल जाने के समय हुई इस बारिश में आज अधिकतर स्कूलों में रेनी डे यानी बारिश होने के कारण छुट्टी घोषित कर दी गई है। वहीं दफ्तर जा रहे लोग या तो घर वापस चले गए या अब भी जाम में फंसे हुए हैं। बता दें कि दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पर 2 बसें फंस गई हैं, जिसके बाद लोग ड्राइवर वाले गेट से निकले। सेक्टर 100 से एक्सप्रेसवे तक जाम लगा हुआ है। मयूर विहार के पास भी जाम लगा है। बदरपुर से आश्रम तक जाम लगने से लोगों को परेशानियां हो रही हैं। गीता कॉलोनी से पुश्ता रोड तक भी जाम लगा हुआ है। द्वारका में भी भारी जाम लगा हुआ है। मिंटो रोड पर भी भारी जाम देखने को मिला। गाजीपुर मंडी के पास करीब 3 किलोमीटर लंबा जाम लगा हुआ है। गाजीपुर मंडी के पास करीब 3 किलोमीटर लंबा जाम लगा हुआ है। दिल्ली से मोहन नगर के रास्ते पर आधे घंटे से भारी जाम लगा है। NH 24 पर भी जाम लगा हुआ है। जाम लगने से लोगों को काफी परेशानी हो रही है। 2 घंटे की बारिश में पानी में डूब चुकी दिल्ली के लिए एक और बुरी खबर है। अगले 72 घंटे में निचली दिल्ली के कई इलाके पानी में डूब सकते हैं। दरअसल हरियाणा के यमुनानगर के हथनी कुंड बैराज में 1,80,000 क्यूसेक पानी छोड़ा गया है, जो 72 घंटे बाद दिल्ली पहुंचेगा। इस पानी से दिल्ली के कई निचले इलाकों में बाढ़ आने की संभावना जताई जा रही है। ये अलर्ट प्रशासन ने जारी किया है। देखिए ग्रामीण न्यूज YouTube पर भी, बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।